आज हमारे पास एक मोबाइल आया है रेडमी का। में डिस्प्ले लाइट की प्रॉब्लम है। मोबाइल था जो वाटर डैमेज था। मोबाइल तो ऑन है लेकिन डिस्प्ले की लाइट नहीं जल रही। में रेडमी लिखा हुआ आ रहा है लेकिन लाइट जल रही। आइए देखते हैं इसको कैसे रिपेयर करेंगे। पहले तो हम मोबाइल को ऑन करके देखेंगे। मोबाइल यहाँ से वाटर डैमेज हुआ है। यहाँ पर कोई भी वर्किंग वोल्टेज भी जो डिस्प्ले को आनी चाहिए वो भी नहीं आ रही इसकी। सबसे पहले ये मोबाइल की जो शील्ड है इसको उतारेंगे। इसका जो लाइट का सेक्शन है यहाँ पर है। शील्ड हमने उतार ली है। इसका जो मेन वोल्टेज का जो लाइन है ये वाली लाइन है, इसको पहले हम चेक करेंगे जो हमारी लाइन है ओके है कि नहीं ओके। यहाँ से लाइन ये जा रही है एक रेजिस्टेंस पे। यहाँ पर बीप की साउंड नहीं आ रही, इसका मतलब ये यहाँ से लाइन जो है वो डैमेज है। हो सकता है ये कैपेसिटर ही डैमेज हो वाटर डैमेज के होने के कारण। का जो ट्रैक डैमेज है उसको रिपेयर करेंगे।
अभी क्वांटिटी चेक करेंगे इसकी कि आ रही है कि नहीं। यहाँ पे अभी कनेक्टिविटी आ गई है। पर क्वांटिटी आ गई है। ये लाइन यहाँ तक तो ओके हो चुकी है। यहाँ से इस पॉइंट से ये लाइन यहाँ पर जाएगी, लेकिन यहाँ भी कोई क्वांटिटी नहीं आ रही है, बीप की साउंड नहीं आ रही है। तो ये बात है कि यहाँ पे ये जो लाइन यहाँ से होकर इस पॉइंट से वहाँ पे जाती है, ये वाटर डैमेज होने के कारण ये वाला पॉइंट भी डैमेज हो गया है। तो हमें यहाँ से जंपर एक देना पड़ेगा। यहाँ पर पहले हम ऐसे करते हैं, जो हमने कैप जो हमारा डैमेज हो गया था उसको किसी और प्लेट से निकाल कर लगा देते हैं। हमारा जो ट्रैक कैपेसिटर है वो हमने लगा दिया है। अभी लाइन यहाँ पर ओके है, लेकिन लाइट नहीं चलेगी। इसका कारण ये है कि यहाँ से जो लाइन है इस रेजिस्टेंस पर जाती है, लेकिन यहाँ पर भी कोई बीप की साउंड नहीं आ रही। लाइन जो ब्रेक है, यहाँ से हमको एक जंपर उठाना पड़ेगा।
क्लियर हो चुकी है। अभी मोबाइल को चेक करेंगे जो डिस्प्ले की लाइट हुई ऑन हो चुकी है कि नहीं हुई है। ये लीजिए हमारी लाइट ओके हो चुकी है। आपके पास भी कोई ऐसा मोबाइल है तो आप लाइन को चेक कर कर उसको रिपेयर कर सकते हो। ओके, थैंक यू।